हेलो गाइज़, मेरा नाम जिवी है। मुझे खाना बनाना बहुत पसंद है। आज मैंने बनाया था ये तिल का भुग्गा, जो कि बहुत ही टेस्टी बना था। और आज मैंने इसे शक्कर के साथ बनाया था। लास्ट टाइम मैंने इसे वाइट शुगर के साथ बनाया था। सबसे पहले मैंने 1 कप तिल लिए, उन्हें लो से मीडियम फ्लेम के ऊपर रोस्ट किया था और उसके बाद उन्हें थोड़ा ठंडा करके ग्राइंड कर लिया मैंने परफेक्ट एक पाउडर की फॉर्म में। उसके बाद मैंने लिया था आधा कप मावा और उसमें मैंने ऐड कर दी थी शक्कर। जितना मावा उतनी शक्कर ली थी। इन दोनों को अच्छे से मैंने किया मिक्स और फिर इनमें डाले हमारे भुने हुए तिल। इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसका एक डोई सा फॉर्म बन गया था। और उसके बाद मैंने इसके छोटे छोटे लड्डू बना लिए। ये बहुत ही टेस्टी बने थे, सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें। बाय बाय।